ये है खोखरा पार्क। खोखरा पार्क खोखरा पार्क किसी दौर में 1990 से पहले है, तकरीबन 1995 से पहले यह खोखरा पार्क बड़ा तजारती मरकज़ था। लेकिन आहिस्ते आहिस्ते जब उमरकोट का वजूद हुआ तो उसके बाद खोखरा पार्क के जो लोग थे, यहाँ ताजिर बरादरी थी, ताजिर हजरात थे, वो चले गए यहाँ से खोखरा पार्क की तरफ, उमरकोट की तरफ। उसके बाद आहिस्ते आहिस्ते इसमें जो है वो तनज़्ज़ुली आती गई। अभी भी 4-5-6 दुकानें हैं खोखरा पार्क की, लेकिन मेन जगह जो खोखरा पार्क की है वो ये रेलवे स्टेशन है।